हेलो फ्रेंड्स, मैं सिर्फ डॉक्टर रीना पंचोली फ्रॉम डेंटल पॉइंट। आज अपन दांतों की एक अलग प्रॉब्लम के बारे में बात करेंगे, वो है ब्रैक्सिज्म। ब्रैक्सिज्म में इनवॉलंटरी क्लिंचिंग और ग्राइंडिंग ऑफ टीथ होती है। इसके क्या क्या कारण होते हैं वो है एंजाइटी, स्ट्रेस या फिर स्लीप एपनिया। इन कारणों से आपको ब्रैक्सिज्म हो सकता है। इसके क्या क्या सिम्टम्स होते हैं? पहला है कि आपको हेडेक रह सकता है। दूसरा, आपको जो पेन रहता है। तीसरा, आपको दांत जो हैं पतले हो गए हैं या घिस गए हैं। इसके कारण आपको सेंसिटिविटी भी हो सकती है। ट्रीटमेंट में आपको या तो कस्टम मेड माउथ गार्ड दिया जाता है या फिर आपके डेंटल इशू है कोई तो उसको करेक्ट करा जाता है। स्ट्रेस और एंजाइटी को रिड्यूस करा जाता है। ये सब ट्रीटमेंट होने के बाद में आपको ब्रैक्सिज्म से रिलीफ मिल सकता है। इफ़ यू हैव एनी डेंटल क्वेरी, प्लीज़ feel free to comment and contact us, and like, share and subscribe. Thank you.